Welcome back to my channel. This is my first unboxing video, and after 6 months of waiting I finally bought myself iPad Pro 2021 which is powered by M1 chip. So करते हैं इसका unboxing and मैं आपको बताता हूँ कि मैंने क्या क्या एक्सेसरीज लिया है इसके साथ. एंड चलिए शुरू करते हैं एज टेक्निकल गुरुजी से. तो पहला खोलते हैं ये है लॉजिटेक का फोलियो टच पैड जो कि मेरे को पड़ा $169 में विद टैक्सेस. तो पहला इसका करते हैं अनबॉक्सिंग. इट्स अ वंडरफुल पीस ऑफ टेक्नोलॉजी का फोलियो टच. ये है USB हब जो अभी इसमें भाई साहब ने बस एक ही पोर्ट दिया है, तो USB लगाना पड़ेगा, HDMI एंड ऑन कनेक्ट करना पड़ेगा. सो ये है, ये मेरे को प्लस का अमेजोन से. या क्वालिटी इज़ गुड एंड इसके साथ ये भी आया है. सो इट गोज़ टू iPad एंड इसके साथ सपोर्ट है. ये इम्पॉर्टेंट चीज़, ये मेरे को पड़ा कुछ $120 का एंड इसको मैंने एनग्रेविंग करके लिया है. फ्री में दे रहे थे तो ले लिया. एंड दिस इज़ एप्पल पेंसिल सेकेंड जनरेशन. सो मोमेंट ऑफ ट्रुथ. ये खोलने का मज़ा ही कुछ अलग है. और डिज़ाइन बाय एप्पल इन कैलिफोर्निया. आया तो चाइना से. सो ये है पेंसिल, इसमें मैंने अपना नाम लिखा के लिया है. गाइस लेट्स अनबॉक्स दिस. इसका ज़रूरत नहीं है वैसे तो, ये लोग ने काम आसान कर दिया यूट्यूबर्स के लिए एंड जो भी यूज़ करते हैं टूल्स. तो इसको बस ऐसा सिंपल फाड़ दिया. हाँ, नया बॉक्स का खुशबू ही मस्त रहता है. वाओ, अमेजिंग पीस ऑफ टेक्नोलॉजी. तो अभी गाइस दिस इज iPad Pro 2021. इसमें भी एनग्रेविंग करके लिए आपको दिख रहा रहेगा. ऐसा मैंने इनिशियल्स डाला है अपना, बस कुछ मतलब तो नहीं है, बहुत छोटा ही दिख रहा है वो. तो ये बॉक्स में देखते हैं अभी क्या क्या है. नशीब चार्जर दिला एंड ये अडेप्टर दिया है, बस और कुछ है नहीं. ये सब पुस्तकें हैं, सब कोई पढ़ता तो है नहीं. चलो करते अभी बूट. हेलो ओला. मेरे को स्टूडेंट डिस्काउंट के साथ पड़ा कुछ $750 का एंड दिस इज़ 128 GB वेरिएंट विच इज़ इनफ फॉर अ स्टूडेंट. एंड अभी इसको मैं सेटअप करता हूँ. ये हुआ ऐसा. I hope you enjoy this unboxing video, my first unboxing video. Please like, share and subscribe. And तब तक के लिए stay tuned. Bye bye. Take care. Have a good day.